29,000 minus 14,500 minus 500. 14,000, yay, we got the answer. Can we? Are we getting it? Pakka wala. Please copy. The next question, question number 11. यहाँ पे क्या करना है मालूम है आप लोगों को? Same कर रहे हैं. Cash flow तो cash flow करेंगे ना boss. But the format for the balance has been given in a vertical statement, in a vertical form. The format has been changed now. अभी horizontal ले दिया आपने को, अभी अपने को vertical balance sheet दिया. एक same है. Compare तो करना है आप लोगों को. Read the question. The mismanagement limited always finds it find that it is hard pressed for the funds in spite of borrowing the funds at the high rate from the banks. They are not able to make the payments to supplier in time. The financial position of the company are reflected from the summary balance sheet of the last 2 years is as under. Okay, khali information hai bhai. 13 and 14 year share capital paid up hai 10 rupees 10 lakhs 10 lakhs no change. Okay, amount is in lakhs hai 10 aur upar lakhs mein diya hai. प्रॉफिट लॉस अकाउंट 1.65 एंड 45 मतलब यहाँ पे प्रॉफिट अपना क्या हो रहा है मालूम है कम हो रहा है मतलब लॉस हो रहा है मेरे को. ओके एंड उसका डिफरेंस दे दिया नीचे. बैंक ओवरड्राफ्ट यहाँ पे कैश बैलेंस नहीं है यहाँ पे बैंक ओवरड्राफ्ट है कोई बात नहीं. 1.55 एंड 5.95 मतलब बैंक ओवरड्राफ्ट कम हो रहा है. ओके वी आर पेइंग आवर बैंक ओवरड्राफ्ट ठीक है. क्रेडिटर्स 1 lakh and 6 lakhs. So creditors are increasing. When the creditors increases, the current liability increases. When the current liability increases, your working capital decreases. Okay. And the fixed assets, land and building 5 lakh, 6 lakh, 1 lakh of purchase. Plant and machinery, you have been given the amount also, and you have been given the depreciation also. ठीक है. Net amount आपको दिया है और cost भी आपको दिया है. 5 lakh. ना. अच्छा लैंड एंड बिल्डिंग का अमाउंट इज 3 लाख एंड 5 लाख सॉरी आई मिस रेड दैट. लैंड एंड बिल्डिंग इज 3 लाख एंड 5 लाख एंड प्लांट एंड मशीनरी इज 5 लाख एंड 6 लाख. लेस डेप्री. ओके द डिफरेंस का हम लोग विल डू द कैलकुलेशन. मोटर गाड़ी ऑल्सो यू हैव मोटर कार्स यू हैव फॉर 1 लाख एंड 1.3 अगेन एंड डेप्री इज देयर 0.40 0.60. ठीक है. ओके स्टॉक इज देयर 2.2 and 7.2 stock is increasing, working capital increases. Debtors 4.6, 5.3 increases. The following further information is available to you. Dividend was paid for 2014 at the rate of 10%. ठीक है ना dividend हमने pay किया. Okay. किस पे pay किया sir? Capital पे ना 10 लाख के ऊपर 10% pay किया तो 1 लाख हमने dividend pay किया. So dividend paid and the proposed dividend यहाँ पे. Appropriations पे जाएगा. The company sold a motor car. फिर से asset का आ गया. Have a look. The company sold a motor car during the year 14 for 8,000. Means 8,000 पैसा आ रहा है मेरे पास में. Okay. This was purchased for 10,000. The cost is 10,000. We are selling it at 8,000. 2,000 का loss हो रहा है. अगर आगे कोई information नहीं दिया है तो. And its written down value. As on 1/1/14 is 5,000. 10 is the cost. 5 is the depre. Amount 5. आपने बेचा 8 में सो 100 में को प्रॉफिट हो रहा है 3,000 का. समझा. नेक्स्ट प्रिपेयर द कैश फ्लो स्टेटमेंट. हम लोग बना देंगे वो एसेट अकाउंट भी बना देंगे हम लोग. अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन बना देंगे हम लोग. ठीक है. कैन वी प्रोसीड? यस. लेट्स स्टार्ट. First one, bank overdraft. Okay. Opening is यहाँ पे amounts का देखना. Opening is 1.55 and closing is 5.95. So 1,55,000 is the opening. 1,55,000 is the opening negative. 5,95,000 is the closing negative. सही है? Okay. Answer will get it for 1 + 2 + 3.
Next, working capital. You have creditors 1 and 6. Working current liability increases, working capital decreases. ₹5 lakhs. Stock 2.2, 7.2, 5 lakh increases. Debtors 4.6, 5.3, 7, 8, 9, 10, and 3. 1, 2, 3, 4, 7. 70,000 increase. ठीक है. नेक्स्ट यू हैव शेयर कैपिटल, कोई चेंज नहीं है. प्रॉफिट, दैट इज अ चेंज. ओपनिंग इज 1.65, 1,65,000 एंड क्लोजिंग इज 45,000. एम आई करेक्ट? यस यू आर. अब बराबर बन जाओ ना. बन गया. नेक्स्ट डायरेक्टली विल कम टू लैंड एंड बिल्डिंग. 3 लाख एंड 5 लाख और परचेज ऑफ लैंड एंड बिल्डिंग. नेक्स्ट प्लांट एंड मशीनरी, देयर इज नो चेंज दैट. 5 लाख एंड 6 लाख. सो हियर नाउ यू आर परचेजिंग प्लांट एंड मशीनरी. सर आप परचेज है तो आप ब्रैकेट्स में क्यों नहीं लिख रहे हो? लिख दिया. देन दे हैव सेड डेप्रिसिएशन 1.2 एंड 1.8 मींस 60,000 का आपका डेप्री फॉर द करंट ईयर. सो डेप्री इज अ नॉन कैश. सो डेप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन ऑन प्लांट एंड मशीनरी विल बी 60,000. मोटर का वी आर मेकिंग एन अकाउंट हियर. अच्छा यहां पे वी हैव टू मेक थ्री अकाउंट्स. हां दिस इज अ मोटर का एट कॉस्ट एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन फॉर मोटर का. ऑल्सो वन मोर मोटर का. तीन तीन क्यों बना रहे हो सर आप? दिस इज एट कॉस्ट ना. प्रॉफिट लॉस आएगा मालूम कैसे पड़ेगा मेरे को? वन मोर. आर वी गेटिंग इट? ओके. आई कैन से सेल ऑफ मोटर कार्स. थोड़ा अकाउंटिंग पार्ट में चले गए हम लोग. ठीक है. यस बॉस. इट इज 1 लाख एंड 1,30,000. सो हियर ओपनिंग right and there's a depreciation on that is 40 and 60. So accumulated depreciation here. सर आपने इस बार यहां पे ऐड नहीं किया. अरे बॉस इट इज एट कॉस्ट. दे हैव गिवन एट कॉस्ट इन द प्रीवियस क्वेश्चंस ना. दे वर गिवन ऑन WDV तो हम लोग ऐड करना पड़ता था. बट यहां पे तो उन्होंने कॉस्ट भी दिया है. टेंशन ही नहीं है बॉस मेरे को. आर वी गेटिंग इट? वंडरफुल. नेक्स्ट देन व्हाट हैव दे सेड? स्टॉक एंड द डेब्री. अच्छा स्टॉक एंड द डेटा आर डन. फर्स्ट वन डिविडेंड वाज पेड फॉर द ईयर. रेट इज 10%. सो 10 लाख के ऊपर 10% इज योर 1 लाख. एंट्रीज यहां पे प्रपोज डिविडेंड. आई कैन से डिविडेंड प्रपोज. यस 10 लाख मल्टीप्लाई बाय 10% दैट इज 1 लाख. अप्रोप्रिएशंस में ऐड करेंगे. फाइनेंसिंग एक्टिविटी में हम लोग लेस करेंगे. तो यहां पे लिखेंगे क्या? डिविडेंड
paid. 1 lakh sir, negative. Paisa ja raha hai. हाँ, the company sold the car ना, company ने बेचा कार, यहाँ पे कार sold किया, तो buy cash and bank account sold will be 8000, आपने बेचा 8000 आपके पास में आया, so sir sale of motor car 8000, yes yes. Then they have said the depreciation on that was 5000. So depreciation here, you're gonna write what, sir? 2 2 2 motor car account, sale of motor car, that is 5000. Yahan pe buy accumulated depreciation account 5 and then 1000. Can we proceed? Yes sir. One effect done. Now the cost was 10,000. So here what are you gonna write? 2 10,000 and one effect over here by one effect done. Now close this account. You'll get a balance of 3000 and that will be your profit, and profit should come on the debit side. What are you doing here? 8 plus 5, 13 minus 10. So here you can write 2 profit on sales. So 2 PN account, that is your profit. Second effect over here. Have a look. Of what? Motor car. How much is that? 3000. One effect done. This account is settled. Can you close this account? Yes, sir. How much is that? 65, 40, 25. Sir, what is this? This is a depreciation for the current year. Depreciation. $25,000. One effect there, and you're done. So we'll close this account. So we're having a balancing figure of 40,000. To what? Purchase. आप purchase कर रहे हो, हाँ, आपका पैसा जाएगा, हाँ, brackets में, yes. Now to the calcis, इसको बंद करें हम लोग अभी, yes sir. So this will be what, 165,000 minus 165,000, 8, adio. 1,65,000. So amount is 1,20,000. This is 1 lakh. Add up. तो कितना आंसर आएगा आपको? कुछ नहीं है. मैं डायरेक्टली यहाँ पे अमाउंट लिख रहा है. नहीं सर, आप डायरेक्टली अमाउंट मत लिखो. प्रॉब्लम हो सकती है. डायरेक्टली यहाँ पे अमाउंट लिखने से समझ में नहीं आएगा हमको सर. 20, दिस इज 85, दिस बिकम 65. यस, फाइव लाख गया. 8000 नेगेटिव आया मेरे को. आई गॉट द आंसर, 8000 नेगेटिव बॉस. थ्री लाख नेगेटिव. सेकंड का आंसर मेरे को आया. थर्ड का आंसर सर मैं विदाउट कैलसी करूंगा. ये थर्ड का
1 lakh आया मेरे को. Now add up 1 lakh 4 lakh minus 3 तीनों तीन minus हैं. Purchase है minus minus 332. So 1 lakh plus 332 plus 8000 triple 4 4 lakh 40 thousand. आंसर किस में आया मेरे को? नेगेटिव में आया. क्या 4 lakh 40 thousand एंड 1 lakh 55 thousand का आंसर मेरे को फाइनली आया था? यस सर, योर आंसर इज करेक्ट. लास्ट टू क्वेश्चन से पता है भाई साहब ने क्या किया था? कैमरा मैन ने यहाँ पे जो बैठा है ना वो पूरा गलती कर दिया था अमाउंट लिखने में. मैंने नहीं किया, उसने किया. आप लोग इसमें कुछ मिस्टेक नहीं हुआ है. पार्टी करेंगे अभी, आप ब्रेक लो, मैं भी ब्रेक लेता हूँ, मज़ा चाय पी के आता. ठीक है, चलो कॉपी करो आप इसको, तो मैं आता हूँ. हाँ हो गया, कैन वी स्टार्ट? ओके बॉस, चलो. फ्रॉम द फॉलोइंग समरी बैलेंस शीट ऑफ जेड लिमिटेड प्रिपेयर द कैश फ्लो स्टेटमेंट एज पर एएस 3 फॉर द ईयर 31 मार्च 2014 बाय इनडायरेक्ट मेथड. ये लास्ट क्वेश्चन है आज के लिए, तो खुश हो जा भाई, तो जाने मिलेगा अभी. चलो विल स्टार्ट ऑफ, चलो विल टेक द क्वेश्चन. लायबिलिटीज एंड असेट्स, फर्स्ट इज योर ओपनिंग, सेकेंड इज योर क्लोजिंग. ठीक है, ओके. इक्विटी शेयर कैपिटल 2 lakh and 2 lakh 50, बढ़ गया ना. Issue, financing, add, 10% preference share, 1 lakh and nothing, redemption हुआ. अपन ने पहले किया था एक question ऐसा, पैसा जा रहा है, minus कर देंगे. Debentures issued, अच्छा यहाँ पे date दिया, look at the date, issued on 1st of July 6, we didn't had in the opening previous year, but this time we have issued, and that is 50,000. सही है. एंड ऑल्सो दे हैव सेड देयर इज अ डेट हैज बीन गिवन, सो व्हेन द डेट इज गिवन टू इन द क्वेश्चन ना इंटरेस्ट भी आएगा. आप इंटरेस्ट पे करते हो, पैसा चला जाएगा. समझा? वंडरफुल. नेक्स्ट, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व 50,000. कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व बहुत सही कॉन्सेप्ट है यार, ये बहुत सही कॉन्सेप्ट है. आपका प्रेफरेंस शेयर कैपिटल में काम आएगा. दिस आर डन इन योर फाइनेंशियल अकाउंटिंग. रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर देखेंगे उसको. प्रॉफिट लॉस अकाउंट 125 30, कम हो गया यार प्रॉफिट. ठीक है, लॉस हो गया मतलब इस बार. क्रेडिटर्स बिल्स पेबल लायबिलिटीज, क्रेडिटर्स 75 का 70 हुआ कम, तो वर्किंग कैपिटल बढ़ा. 37 का 45 हुआ बिल्स पेबल कम, बढ़ा तो वर्किंग कैपिटल कम हो गया. फिक्स्ड एसेट्स ओके, डेटर स्टॉक बैंक का अकाउंट हम लोग अलग से लिख देंगे. प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर 30 and 20, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस रिटर्न ऑफ. तो क्या हो जाएगा यहाँ पे मालूम है आप लोगों को? प्रिलिमिनरी एक्सपेंस रिटर्न ऑफ, अप्रोप्रिएशंस में से हम लोग पैसा निकालेंगे. निकाला तो ऐड, सही है. एडिशनल इन्फॉर्मेशन, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल वर रिडीम्ड एट 10%. 1 lakh था, आपने रिडीम किया बट 10%, सो 1 lakh प्लस 10,000, मतलब पैसा कितना जाएगा मालूम है आपके जेब में से? 1 lakh 10,000 ऑन 1st of October विद हाफ ईयरली डिविडेंड. मतलब आप खाली प्रेफरेंस का पैसा नहीं दे रहे हो, आप डिविडेंड भी दे रहे हो हाफ ईयरली. कितना? हाफ ईयरली, टू गुड. फिक्स्ड एसेट्स वो परचेज वो 97,500, हम लोग एसेट उसका अलग से अकाउंट बना देंगे. यस, वी विल मेक इट एन अकाउंट, वी विल मेक एन अकाउंट. देन दे हैव सेड डिविडेंड ऑफ 20,000 ऑन इक्विटी शेयर वॉज पेड, प्रपोज करेंगे पे कर देंगे. फिक्स्ड एसेट हैविंग एन ओरिजिनल कॉस्ट ऑफ 1 lakh विच वॉज एक्यूमुलेटेड डेप्रिशन 30,000 वॉज सोल्ड फॉर 40,000. ओरिजिनल कॉस्ट 1 lakh, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन 30,
तो कॉस्ट उसका WDV कितना हो जाएगा, 1 lakh है, उस पर डेबरी लेस हो जाएगा क्यूमुलेटेड, तो मुझे आंसर मिल जाएगा WDV का, दैट इज 70,000, 1 lakh माइनस 30, 70, एंड वी आर सेलिंग इट एट वॉट अमाउंट यू नो, 40,000, देख लो बुक के अंदर, मेरे को मत देखो वहां पे, कितना दिख रहा है 40, हाउ मच इज द वैल्यू ऑफ द एसेट 70, हाउ मच यू आर सेलिंग इट एट 40, व्हाट इज द लॉस 30, तो यहाँ पे अलग से अकाउंट नहीं बनाना है अपने को, अलग से अकाउंट नहीं बनाना है अक्यूमुलेट ना, वो सब नहीं करना है यहाँ पे, वी कैन डायरेक्टली डू इट इन द फिक्स एसेट अमाउंट, फिक्स एसेट अकाउंट ओनली. Can we start? Yes, sir. Please make the work, make the format. Back. Chalo. We'll start up with the question now. First one, sir. Bank amount likhenge hum log. Kya likhenge? Bank amount. Here you go. Opening bank amount matlab aapko kya hai? 45 and 30. So 45. Negative answer aayega. है ना, 45 माइनस 15 इज 30, आंसर मिल गया मेरे को. चलो अभी हम लोग वो कर लेते हैं, उसके ऊपर डेटर्स 60 एंड 70, इंक्रीज इन करंट एसेट, इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल, सो डेटर्स 10,000 से इंक्रीज हो गया, स्टॉक 1 lakh का 90 हो गया, सर डिक्रीज हो गया, तो 10,000 विल बी सब्ट्रैक्टेड, मतलब डिक्रीज हो गया, डिक्रीज हाँ, नॉट सब्ट्रैक्टेड, डिक्रीज वो ऐड होगा. देन यू हैव क्रेडिटर्स 75 एंड 70, करंट लायबिलिटी डिक्रीजेस, वर्किंग कैपिटल इंक्रीजेस, बिल्स पेबल इंक्रीजेस, वर्किंग कैपिटल डिक्रीजेस, बिल्स पेबल $45,000 minus $37,500, that will be $7,500. Yes, sir. Add karna hai meko. Subtract karna hai meko. Can we proceed? Yes. Profit and loss account, we have 30 in the closing and opening is given to be 1,25,000. Subtract karoge to aapko answer 95,000 aa jayega. That will be your loss. Apne ko is baar loss ho gaya hai. 125 ke 30 aa gaya na. Loss ho gaya apne ko 95,000 ka. Then equity share capital 2 lakh 50. So financing mein hum log dekhenge issue of shares. Issue of equity shares 50,000. Now one mast wala concept, mast wala from your financial accounting. Preference share, working note for redemption or preference shares. How are we gonna do this? Have a look. Preference share is 10%. 10% preference share capital. The rule, I'll tell you the rule. If you're redeeming preference share, you have to either make a fresh issue or you have to keep the amount from the profits. That is divisible profits. Safe in an account called as CRR, Capital Redemption Reserve. I'll write it over here. And you're also giving premium. So premium on redemption. That is 10%. क्वेश्चन में दिया है आपके, मुझे मत देखो, क्वेश्चन में देखो. एंड द प्रीमियम ऑफ दिस अमाउंट यू कैन यूज इट आइदर फ्रॉम सिक्योरिटी प्रीमियम इफ यू हैव और फ्रॉम द डिविजिबल प्रॉफिट. आई कैन डीपी ओवर सर, डिस्प्ले पिक्चर व्हाट्सएप वाला, ये वाला, ओके क्लोज लुक.
आपके पास में प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है 1 लाख रुपीज का, यू आर रिडीमिंग, आपको डिविडेंड उसको प्रीमियम देना कितना 10,000। क्वेश्चन पढ़ो, उसमें सिक्योरिटी प्रीमियम दिया है? नो, सो यहाँ पे निल यूज ही नहीं कर सकते अपने, मतलब द होल अमाउंट ऑफ द प्रॉफिट विल बी टेकन फ्रॉम व्हाट, पीएनएल अकाउंट, सही है। ऑल्सो देर इज अ फ्रेश इश्यू ऑफ 50,000। सर कहां से मालूम पड़ा? ये रहा इक्विटी शेयर कैपिटल इश्यू हुआ है एंड द बैलेंसिंग फिगर, आपको सीआरआर में ट्रांसफर करना चाहिए एंड द बैलेंस शीट में अमाउंट देखो कितना दिया है, मेको मत देखो बुक में, बुक में देखो वहां पे कितना दिया है, ऐसा ना तो जो आपको कैपिटल रिजर्व दिया है ना, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व, वो ये वाला अमाउंट है बॉस, ये वाला, ये जो इक्विटी शेयर कैपिटल आपने इश्यू किया था ना वो फ्रेश इश्यू ये वाला है, एंड दिस इज द अमाउंट दैट इज गोइंग आउट ऑफ योर पॉकेट, नॉट ओनली 1 लाख, योर अमाउंट इज गोइंग 1 लाख प्लस 10,000 ऑफ योर आउट ऑफ योर पॉकेट, इतना। एंड इसका 10,000 आपने कहां से जुगाड़ किया पता है आपको, कहां से आपने उसका ये किया, लाए कहां से आप, यहां से अप्रोप्रिएशन में से लाए आप, ये भी अमाउंट कहां से लाए मालूम है आप, अप्रोप्रिएशन में से लाए। Are we getting that things very properly? मालूम पड़ रहा है आपको? ध्यान से देखो मैं क्या कर रहा हूं, 10% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल अकाउंट यहां पे आएगा बाय बैलेंस बॉट डन एंड अमाउंट इज 1 लाख। सो नील कैसे हो? अरे आप रिडम्पशन कर रहे हो तो नील ही होगा ना, है ना, सेकंड में बना रहा हूं, क्या बना रहे हो सर आप, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व अकाउंट, उसका ओपनिंग बैलेंस बाय बैलेंस बॉट डाउन नील ही होगा, बट यू हैविंग अ क्लोजिंग बैलेंस 2। How much? 50,000 sir. दिया आपके question, this is given in the question. Now have a look. 50, 50. खत्म. 50. ये जो 50 आपने यहां पर आया ना, यहां पर वो कहां से आया मालूम है आपको? Profit में से. एंड ये अप्रोप्रिएशन आपका जाएगा यहां पे ट्रांसफर टू कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व, ट्रांसफर टू कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व 50,000। सर आपने पैसा निकाला, निकालना तो ऐड जा रहा है दिमाग में, डन, दिस इज डन, दिस इज डन। आप पे ऑफ कर रहे हो ना, आप पे ऑफ कर रहे हो ना, ये जा रहा है टू कितना सर, 1 लाख फाइनेंसिंग एक्टिविटी में। यहां पे आप क्या लिखेंगे मालूम है आपको, रिडम्पशन सर, किसका रिडम्पशन आप कर रहे हो, ऑफ प्रेफरेंस शेयर कैपिटल एंड दैट इज हाउ मच, यू नो 1 लाख प्लस 10,000, सो 1,10,000 टोटल अमाउंट, 1 लाख तो लिख दिया मैंने यहां पे और 10,000 ये रहा, ये अमाउंट यहां पे चला गया, इधर वाला पे करने वाले हो, एंड अगेन आप पैसा कितना निकाल रहे हो यहां से 10,000। सो द सेकेंड इफेक्ट फॉर दिस विल बी योर प्रीमियम ऑन रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर कैपिटल 10,000। सर आपने पैसा प्रीमियम के लिए निकाला ना, निकाला तो ऐड, ऐड ही तो कर रहा हूं मैं यहां से, समझा? टू गुड, नहीं समझा, टेक अ पॉज, थोड़ा उसको ये पॉज कर दो वहाँ से, वहाँ पे मेरे को थोड़ा 2 मिनट रुक जाऊँगा मैं साइड में, देख लो इसको बराबर से अगर चाहिए तो, सही है, एंड देन आगे बढ़ना आप, आई मूव, चल।
Now the debentures. They have said 5% debentures issued. So debenture issue kiya na, to yahan pe likh dunga main. Issue of 5% debentures. Sir, amount kitna hai aapke paas mein? Sir, amount mere paas 50,000 hai. Sir, aapne issue ki to paisa aayega. Right hai? But without forgetting na, boss, without forgetting iska interest bhi khareedo yahan pe. Interest pay kiya hai yahan pe. So that would be 50,000 multiply by 5% multiply by how many months? आपने कभी किया था? जुलाई? On 1st July, I guess, right? July, August, September, October, November, December, Jan, Feb, March. So 9 months. So 9 upon 12. So 50,000 multiply by 5%. So 50,000 multiply by 5% multiply by 9 divided by 50,000 multiply by 5% multiply by 9 divided. Kyun aisa ho raha hai? 50 multiply by 5% multiply by 9 divided. Kaun si saath nahi de raha hai? 1875. Kitna aa raha hai mereko? 187 and then 5. 1875. Acha, this is non-operating. Yahan pe likh denge. One, eight, seven, and then five. Sir, आपने pay किया ना? Brackets में डाल दीजिए. डाल दिया brackets में. Capital redemption reserve we have taken care of. P&L we have taken care of. Bills payable, creditors we have taken care of. Fixed asset हम लोग अलग से account बनाएंगे यहाँ पे. Fixed asset account. Debtors we are taken care of and all that. Preliminary expenses 30 and 20. So preliminary expenses written off. Nikala sir, nikala to add. Theek hai. Preference share redeemed and half yearly interest भी देना है ना इसको दे देंगे half yearly dividend भी देना दे देंगे उसको dividend यहाँ पे हम लोग लिखेंगे dividend dividend paid to preference share capital half yearly sir आपका amount क्या है preference share का मेरा amount है 1 lakh 1 lakh के ऊपर 1 lakh के ऊपर 10% 10,000 half year 5,000 so this 5,000 is for preference share capital also you have a dividend on equity share sir that is how much 20,000 so total likhna hai na meko 25,000 pehle propose karunga main pehle paisa wahan se nikalunga fir main pay off karunga na to in the financing activity I'll be writing paid dividend 5 plus 20 this is for preference this is for equity resume कर लेना आप लोग 25,000 you are paying it off so brackets में जाएगा and you are done then you have fixed assets was purchased 97,500 so यहाँ पे लिखेंगे 2 cash and bank account purchased 97,500. Second effect over year purchased fixed asset. Next, a fixed asset having an original cost of 1 lakh,
और ना ये तो WDV है ना मेरे पास में, मतलब 70 का एसेट बेचा मैंने भाई, कितने का बेचा 70 का, एंड हाउ मच कॉस्ट 40, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा बाई कैश एंड बैंक अकाउंट, हाउ मच सर, पैसा तो 40 आ रहा है ना, बट मेरा लॉस हो गया यहाँ पे बाई पी एंड एल अकाउंट 30,000, 1 lakh माइनस दिस, सो आई गॉट द आंसर एज 70 एंड माई सेलिंग प्राइस वॉज दिस, सो आई गॉट द लॉस एज 30,000. I guess I'm correct. Yes, you are. 40 cash आया मेरे पास में. Sale of fixed assets. So how much you are getting? 40,000. Sir, how much is your loss? So यहाँ पे loss on sale of fixed asset that is 30,000. Done. Bang. खत्म. है ना, आगे बढ़े हम लोग अभी, या बट अपना क्वेश्चन ही खत्म हो गया ना, ठीक है. और कुछ है इसके अंदर दैट वी आर फॉरगेटिंग? नो, विल क्लोज दिस अकाउंट. सर बंद हो गया, ये क्लोज करें तो बंद हो गया सर. दिस वन, दिस इज 79,302, 3,02,500 प्लस 97,500 विल गिव यू 4 lakh, राइट? Getting a balancing figure over here, 2,85,000 minus 70,000, 45,000 is your depreciation. So depreciation आप कहाँ लिखते हो? How much is that? 45,000. Close. Done. परचेज है तो ब्रैकेट्स में, आप भूल रहे क्यों? डन, एडजस्टमेंट्स आर डन. दिस विल बी 70,95 तो 76,875 नथिंग, सो FFO ऑल्सो विल बी 1 lakh गया तो 10,000 बचा, 36,875 नेगेटिव, 36,875 नेगेटिव प्लस 57,500 प्लस है ना प्लस 79,000 क्यों आ रहा है? 79, दिस इज 57 ब्रैकेट्स में, सो 79,375 माइनस 57,500 माइनस 36,875, यप यू आर गेटिंग आंसर करेक्ट, 15,000 नेगेटिव, वी आर डन, क्वेश्चन इज डन, विल पैक इट फॉर टुडे, टुडे विल वाइंड अप विद दिस, है ना. आज हम लोगों ने थोड़े क्वेश्चंस किए थे, राइट है, आपको कॉपी करना है. लास्ट क्वेश्चन है भाई साहब, स्माइल कर दे अभी तो. वो बोल रहा था अभी ब्रेक में गया था ना, तो बोल रहा था सर आपका आंसर रॉन्ग जा रहा है, अभी दोनों आंसर राइट गया अपना. चल अभी मुंह मत फुला के बेटा, अभी इसको ये कर ले. फर्स्ट आप क्या करेंगे, इसको ओपन करेंगे. अच्छा क्वेश्चन नंबर में आप चेंज करते रहना हर एक क्वेश्चन के बाद में. दिस इज क्वेश्चन नंबर 11th, ना दिस इज क्वेश्चन नंबर 12th, यहाँ पे मैं चेंज कर देता हूँ 12th. आप मेरे को याद नहीं दिलाते यार, ऐसा ये गलत है.
अभी हंस रहा है वो, चेंज किया तो हंस रहा है, तो बाहर मिल बेटा मेरे को। ओके चलो आज के लिए सी ऑफ करते हैं हम लोग, सी यू नेक्स्ट टाइम, बाय बाय।